अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि बैटरी की टूटी हुई स्ट्रिप को कैसे जोड़ते हैं। ये इसकी स्ट्रिप टूट गई है। इसको अब हम हल्का हल्का सा स्क्रैच करते हैं। इसको अब स्क्रैच की हुई जगह को ये अब जंपर लगाते हैं। ये कनेक्टर पे भी जंपर लगाते हैं। दोस्तों, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसको बैटरी को जंपर लगाने से पहले इसकी पोलैरिटी चेक करते हैं कि कहीं ये गलत ना लग जाए। ये प्लस प्लस पे और माइनस माइनस पे जंपर करते हैं। ये अब जुड़ गई है। हम चार्ज पे चेक करते हैं। ये देखें, चार्ज भी ले रहे हैं। ऑन करने की कोशिश करते हैं। देखिए, ये ऑन भी हो गए हैं। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।